नमस्कार दोस्तों। इंडिया पोल्ट्री फार्मिंग चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। ये है दोस्तों, बर्ड के अंदर यदि कोई साउंड की प्रॉब्लम आती है तो बर्ड के अंदर 20 ml 1000 बर्ड के हिसाब से ये यूज़ में लेनी है। आप इसको 2 दिन से लेके 8 दिन के बच्चे के अंदर यूज़ में ले सकते हो। ये डोज बिल्कुल हल्का डोज है दोस्तों, और ये जुकाम के अंदर बहुत ही अच्छा काम कर रही है। मैंने अभी इन्हीं बच्चों के अंदर यूज़ में ली थी मेडिसिन, और कफ सिरप ये देख सकते हो क्या क्या है इसके अंदर। सारा जुकाम का और नॉर्मल बुखार का सारा है दोस्तों इसके अंदर ये डोज। तो जब भी आप लगाओ दोस्तों, ठंडे टाइम में लगाओ, या तो मॉर्निंग में सुबह 8 बजे पहले पहले, या शाम को 7 बजे बाद। इसको यूज़ में लो दोस्तों कंटिन्यू 3 दिन तक, जिससे आपके बर्ड के अंदर जो भी कोई समस्या होगी, साउंड या कुछ गड़गड़ाहट की आवाज़ आती है गले के अंदर, तो वो इससे समस्या दूर हो जाएगी दोस्तों। और दोस्तों अभी ये बर्ड 4 दिन का हो गया है, इसमें आज डोज यूज़ में ली, और पहले भी एक एक डोज पहले यूज़ में ले रखा हूँ दूसरे फार्म पे। तो उसी भाई के इसी बोतल के से साउंड कंट्रोल हो गया था दोस्तों। ये देख सकते हो आप। अब ये दवाई का नाम देख लो आप कोप्सपप TM5X के नाम से ही दोस्तों। ये देखो भी मैंने भी लगाई बाल्टी के अंदर ये मेडिसिन, और अभी इसका रिजल्ट देखते सुबह रिजल्ट क्या मिलता है अपन को। ये बड़ा हो गया 4 दिन का, बिल्कुल नॉर्मल। देखो गर्मी बहुत पड़ रही है, बच्चा कैसे ही गर्मी के टाइम में बच्चा दिन में पानी कम उठाता है, और शाम का जैसे ही मौसम ठंडा होता है तो उस टाइम में बच्चा क्या करता है कि फीड और पानी ज़्यादा उठाता है दोस्तों। तो यदि दिन भर बच्चा बॉडी वेट उसकी गर्म रहती है, और शाम को एकदम वो जब ठंडा पानी पीता है तो उसका गला बैठ जाता है। तो इसमें दोस्तों नॉर्मल गड़गड़ाहट की आवाज़ आती है, तो आप ये मेडिसिन यूज़ में ले सकते हो दोस्तों। जो भाई वीडियो देख रहे हैं, एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों, इस जिससे आपको आगे आने वाली वीडियो का अपडेट मिलता रहेगा दोस्तों। और आज दोस्तों ये 3 दिन का बड़ हो गया इनके। देखो बच्चा भी खुला हुआ है आराम से दोस्तों। 7 दिन अच्छी मेहनत कर लेंगे तो अपने फार्म के अंदर अच्छा मैनेजमेंट रख लेंगे तो आगे चल के समस्या नहीं आएगी। और कम से कम एवरेज जाएगा 32 या 33 दिन के अंदर 2200 ग्राम प्लस। अभी निपल सिस्टम दोस्तों अभी जुगाड़ से लगाया हुआ है। और यह है दोस्तों, अभी कल देखते हैं, यदि ज़्यादा टेम्परेचर हाई रहेगा तो इसमें ये सिस्टम करेंगे दोस्तों। ये लगी हुई नाली जिसे अपन केज के अंदर लगती है दोस्तों, ये इससे क्या थोड़ा पानी ठंडा रहता है दोस्तों, जिससे अपन वाटर चैनल बोलते हैं दोस्तों। तो यदि कल देखते हैं, यदि मौसम ज़्यादा ठंडा और गर्म होगा तो इसमें ये वाटर चैनल यूज़ में लेंगे दोस्तों। और निप्पल की जगह निप्पल काम करेगी, वो वाटर चैनल का अलग लगा देंगे दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों। अब मैं वीडियो को बंद करता हूँ।